मेरा नाम संकेत है और आप देख रहे हैं टेक बीट। दोस्तों, मेरा अमेज़ॉन से पार्सल आ चुका है, आप देख सकते हैं अमेज़ॉन से पार्सल आ चुका है। देखते हैं इसमें क्या कुछ खास है और फिर हम इसकी अनबॉक्सिंग भी करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। हम पहले इसको ओपन करके देखते हैं, देन फिर इसके बाद अनबॉक्सिंग के लिए करेंगे। ओह वाह दोस्तों, देखिए ये है बोया का BY-M1 जो कि माइक्रोफोन है, नॉइस कैंसिलेशन के साथ है। वाह, अच्छे फीचर्स हैं इसमें। देखिए, आइए अब हम इसका अनबॉक्सिंग करते हैं और आपको दिखाते हैं कि इसके क्या फीचर्स है, हमने कहाँ से परचेस करा है, कितना प्राइस पड़ा है और इसके क्या क्या यूजेस हैं। आइए देखते हैं। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं, ये है बोया का BY-M1 माइक्रोफ़ोन, जो कि बहुत ही शानदार माइक्रोफ़ोन है। सभी यूट्यूबर्स के लिए ये बहुत ही ख़ास है। आप देख सकते हैं इसकी जो पैकेजिंग दी हुई है कितनी शानदार दी हुई है। इसके ऊपर इन्होंने एक बारकोड दिया हुआ है, जिसके थ्रू हम ये देख सकते हैं कि इसका जो है ऑथेंटिसिटी जो है, ये हम इसकी चेक कर सकते हैं कि ये ओरिजिनल है या नहीं, क्योंकि मार्केट में इसके डुप्लीकेट बहुत मिलते हैं। देखते हैं इसके अंदर हम अब क्या निकलता है। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं, इसके अंदर एक पाउच निकला है, उसी के साथ में उसमें कुछ इंस्ट्रक्शन गाइड भी दी हुई है। आइए हम पहले पाउच खोलते हैं, इसको साइड में रख देते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या है। देखिए, इसके अंदर एक सिलिका का दिया हुआ है, कुछ छोटे छोटे टूल दिए हुए हैं। और देखिए दोस्तों, ये है बोया का BY-M1 माइक्रोफोन। जो है इसका कंपार्टमेंट है, इसे कंपार्टमेंट बोलते हैं। इसकी जो केबल की साइज़ है, जो समथिंग 12 से 20 फीट तक के बीच में है। इसके अलग अलग साइज़ की केबल मार्केट में अवेलेबल है। आइए अब इसका जो कंपार्टमेंट है हम वो देखते हैं कि ये क्या चीज़ है। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं, ये इसे कंपार्टमेंट कहा जाता है, जिसे हमें ऐसा गोल घुमा के निकालना रहता है। इसी के थ्रू जो है जो नॉइस कैंसिलेशन होता है वो इसी के थ्रू होता है। देखिए, इसके अंदर एक सेल लगा हुआ है। यदि इसके अंदर सेल नहीं हो तो हमें इसके अंदर एक छोटा सा सेल लगाना पड़ता है, जो कि इसी के साथ में आता है। इसी के थ्रू जो नॉइस कैंसिल होता है वो इसी के थ्रू होता है। देखिए अब इसके अंदर हमें और क्या क्या दिया हुआ है। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं, इसके अंदर इन्होंने एक कैप दिया हुआ है, एक कनेक्टर दिया हुआ है और एक क्लिप दी हुई है। आइए दोस्तों अब हम इसे कनेक्ट करते हैं। जो कैप है उसकी कैप लगाते हैं। आप देख सकते हैं इसका जो साइज़ ही बहुत ही शानदार दिया हुआ है। इसका जो वारंटी कार्ड है, अब हम उसका वारंटी कार्ड या फिर आप देख सकते हैं इसका वारंटी कार्ड। फिर इसके बाद हम जो इसका इंस्ट्रक्शन गाइड है, इसका इंस्ट्रक्शन गाइड भी एक बार देखेंगे कि इसके अंदर क्या क्या दिया हुआ है। आप देख सकते हैं इसका इंस्ट्रक्शन गाइड, इसके अंदर दिया हुआ है कि इसके मेन फीचर्स क्या क्या है, इसका जो है कैसे यूज़ करना है, हमें कॉलर पे कहाँ पे माइक लगाना है, इसके अलावा कॉलर माइक का कैसे यूज़ करना है, कैमरा कौन सा यूज़ होगा, इसका वेट क्या है। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं, ये जो बोया का BY-M1 माइक है, इसके जो फीचर्स है आप देख सकते हैं। इसके अंदर इन्होंने पीछे मेंशन करा हुआ है कि ये जो है स्मार्टफोन को भी सपोर्ट करता है, DSLR को भी सपोर्ट करता है, कैम कॉर्डर जो रहता है उसको भी सपोर्ट करता है। ये बेसिकली जो है नॉइस कैंसिलेशन के लिए माइक है, जो कि अदर नॉइस को आपको आने नहीं देता है। जो लोग वीडियो जॉकी का काम करते हैं, जो यूट्यूब पे वीडियो बनाना चाहते हैं, अपना पोस्ट करना चाहते हैं, या सिंगिंग के लिए भी है, या फिर इंटरव्यू के लिए जो लोग इंटरव्यू लेते हैं उन लोगों के लिए भी ये माइक बहुत ही शानदार है। आइए दोस्तों अब हम इसका टेस्टिंग करते हैं कि ये किस तरह काम करता है। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं, ये जो अभी आप ऑडियो सुन रहे हैं या मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, ये आवाज़ जो है ये लोकल हेडफोन के थ्रू, लोकल माइक के थ्रू हमने जो है ये करा हुआ है रिकॉर्ड। अब हम आपको दिखाएंगे बोया BY-M1 का कैसा साउंड रहता है। आइए हम इसकी टेस्टिंग करते हैं, आपको बताते हैं इसका साउंड क्वालिटी कैसा है। अब जो आवाज़ सुन रहे हैं दोस्तों आप, ये है बोया के BY-M1 माइक से,
जिसका आप साउंड क्वालिटी देख सकते हैं प्रीवियस साउंड में और इस साउंड में आपको बहुत ही अंतर दिखेगा। ये जो है नॉइज़ कैंसलेशन के साथ आता है, चूँकि जो हम कभी रिकॉर्ड करते हैं तो उसका जो साउंड रहता है, कभी कभी हमें बाहर की आवाज़ें भी आती है, पर इस साउंड में आप देख सकते हैं कि इसके अंदर आपको कोई भी बाहर का साउंड नहीं आ रहा है। तो यही इसकी खासियत है दोस्तों, कि जो इसे बहुत ख़ास बनाता है। सो दोस्तों, अब हम वापस से हम आपको पुराने माइक के यूज़ के साथ बताते हैं, फिर वापस हम आपको बताएंगे कि इस माइक के साथ आपको क्या फ़र्क दिखता है। दोस्तों, ये जो हम रिकॉर्ड कर रहे हैं वापस से पुराने माइक से हम रिकॉर्ड कर रहे हैं, आपको केवल टेस्टिंग करने के लिए आपको बता रहे हैं कि इसका साउंड क्वालिटी कैसा है। तो जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं, बोया का BY-M1 माइक्रोफोन बहुत ही ख़ास है। इसकी खासियत यही है कि इसके अंदर जो है नॉइज़ कैंसलेशन आता है। दोस्तों, हम हमारे वापस से बोया के माइक की तरफ जाते हैं। ये जो माइक है जिससे आप साउंड सुन रहे हैं, ये एक लोकल माइक है। BY-M1 माइक की तरफ आ चुके हैं। दोस्तों, ये जो माइक है आप बिल्कुल इसे खरीदे, परचेज़ कीजिए, ये बहुत ही अच्छा है। आप इसे आंखें बंद करके भी परचेज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसकी खासियत ही ऐसी है। आइए दोस्तों, हम इसके आगे के बारे में चर्चा करते हैं कि इस बॉक्स के अंदर जो इन्होंने पीछे दिया हुआ था, हम उसे एक नज़र उसकी तरफ घुमाते हैं, ज़रा देखते हैं कि इसकी स्पेसिफिकेशन क्या दिया हुआ है। दोस्तों देख सकते हैं इसके अंदर इन्होंने जो दिया हुआ है कि ये पोलर पैटर्न क्या है, फ्रीक्वेंसी रेंज क्या है, इसका सिग्नल नॉइज़ कैंसलेशन कितने तक जाता है, इसका सेंसिटिविटी कितना है, कनेक्टर 3.5 mm का दिया हुआ है, इन्होंने गोल्ड प्लग दिया हुआ है, एसेसरीज इंक्लूड में इसके साथ में लेपल क्लिक आता है, बैटरी आती है, फोम विंडर स्क्रीन आता है, एक एडॉप्टर आता है जो कि आपने पहले ही देख चुका है। इसका जो बैटरी टाइप है वो LR44 है, डायमेंशन भी आपने देख ही लिया है। इसका जो वेट है 2.5 ग्राम है, पावर मॉड्यूल जो है वो जस्ट 18 ग्राम का है। इसके अलावा इन्होंने इसके अंदर कुछ पीछे मैन्युफैक्चरिंग डेट लिखी हुई है, कहाँ पे मैन्युफैक्चर हुआ है वो दिया हुआ है। दोस्तों, ये है बोया का BY-M1 माइक्रोफोन। आप बिल्कुल इसे परचेस कीजिए और नॉइज़ कैंसलेशन के साथ आपके ऑडियो को, आपके वीडियो को बहुत ही अच्छे तरीके से बनाएं। धन्यवाद, आपका बहुत बहुत धन्यवाद चैनल देखने के लिए। प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे चैनल के बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको हमारे चैनल के नोटिफिकेशन बहुत आसानी से मिल सके। धन्यवाद।